उदयवीर आपको डेमो देते हुए कि साइकिल को बुलेट कैसे बनाया जाता है। आप ऐसे चेक भी कर सकते हैं कि इसकी आवाज़ कैसे आएगी। एडजस्ट भी हो सकता है। नहीं, चेक कर सकते हैं कि इसकी आवाज़ कैसे आएगी। अच्छा, तो आगे बढ़ा। इप्शिता ऑलरेडी टेस्टिंग मोड में है। टर्न लेके वापस आते हुए वापस आओ।